हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप Realme के P2 Pro 5G के अंदर जो अपने कीबोर्ड की साउंड है उसको किस तरह से लगा पाएंगे। तो चलिए जल्दी से वीडियो शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। आप अगर चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो आपने सबसे पहले यहाँ पर आपको गूगल पर जाना है। आपको यहाँ पर सर्च बार में जाना होगा। आपको यहाँ सेटिंग वाला ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, आपको यहाँ क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ प्रीफ्रेंसेस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको नीचे स्क्रॉल करना होगा। आपको यहाँ ऑप्शन देखने को मिल जाएगा साउंड ऑन की प्रेस वाला। आपको इस परमिशन को ऑन कर देना है और आपका जो कीबोर्ड का साउंड है वो आपके कीबोर्ड पर लग जाएगा। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो बहुत ज़्यादा अच्छा लगा होगा।